सो गाइस अभी चल रहे हैं टायर डलवाने, टायर रिप्लेसमेंट। और जाने के बाद एमआरएफ का टायर डलाएंगे। तो चलिए चलते हैं, आगे का ब्लॉग कंटिन्यू करते हैं। ये हम आ गए टायर की दुकान पे और जस्ट मेरे लेफ्ट में देख सकते हो, इस दुकान से हम डलवाने वाले हैं टायर। है तो अपोलो का ही पापा। टायर डलवाना है अंकल। हाँ ये तो खत्म हो गया होगा बिल्कुल। तो अभी आप देख सकते हो ये हमारा बहुत पुराना टायर है और ये समथिंग 2.5 साल हो गया इस टायर को, तो इसे रिप्लेस करा के दूसरा चेंज करवा रहे हैं। तो अभी देख सकते हो भैया मशीन से टायर चढ़ा रहे हैं। यहाँ पे जितने भी ओल्ड टायर्स आते हैं सारे मशीनों से चढ़ाए जाते हैं, तो अभी मशीन से ऐड कर रहे हैं। ये शॉकर वाली मशीन है, इसी से टायर रिप्लेस होते हैं और एल्युमिनियम पे चढ़ाए जाते हैं। तो अभी मेरे हाथ में देख सकते हो ये इनका वारंटी कार्ड है 3 इयर्स का। हमने डलवाया अपोलो का टायर और अभी भैया चढ़ा ही रहे हैं, थोड़ा टाइम लग जाता है इन चीज़ों में। इसमें मैक्सिमम कितनी हवा गिरवा सकते हैं? 40 से 45 हवा रखना इसमें। 40 से 45। हाँ, इससे कम हवा ना तो रखना। ठीक है। कम में ये पिचकेगा ज़्यादा है? कम में ये ना यहाँ से क्रैक हो जाता है। अच्छा। तो अभी देख सकते हो भैया सेट कर रहे हैं टायर, और टायर डालने के बाद फिर हम आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसकी वारंटी 3 ईयर है, तो आप इसे ऑफ रोडिंग में अच्छे से यूज़ कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। और इसमें 40-45 प्लस हवा डलवा सकते हो क्योंकि हैवी टायर है। 3.80 पॉइंट का है ये टायर। इससे एवरेज उठा सीधी रखूं, इससे एवरेज पे भी फर्क पड़ता होगा। रखो जैसे कि अब एवरेज दे रही होगी 55 के आसपास, तो अब इसे डलवाने के बाद हो सकता है कम ना हो जाए। 1% नहीं होगा। अच्छा, वो कह रहे थे अंकल ऊपर बैठे हैं कि एवरेज पे फर्क पड़ता है। कुछ नहीं पड़ता, वो अंकल को मिस्त्री वो है हमें। अच्छा, अंकल को क्या पता है? अंकल को ये देखना है कि बस ये बेचना है। जब भी वो कह रहे हैं कि ये वाला डलवाओ। तो यहीं पे ब्लॉग को एंड करते हैं और मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय।